सब कहते हैं कि मोबिलिंग जैज अपना है, कोई अपना ही दे सकता है अपनी 3 करोड़ से बड़ी फैमिली को 45 पैसे का कॉल रेट तमाम मोबिलिंग नंबर्स पर। बस एक बार *108# डायल करें और किसी भी दिन 20 रुपए का बैलेंस इस्तेमाल करने पर अगले 24 घंटे बाद सिर्फ 45 पैसे फी 30 सेकंड में, यानी कम रेट पे बात सिर्फ मोबिलिंग जैज के साथ, क्योंकि अपना है। बारिशों ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तबाही मचा दी है। बलूचिस्तान के इलाके बारखान में सैलाबी रेले में 50 से ज्यादा अफराद जाँ बहक और 70 अफराद लापता हो गए। दर्जनों मकानात भी तबाह हो गए। तूफानी बारिशों से होने वाले नुकसानात और इमदादी कार्रवाइयों के बारे में एक रिपोर्ट। मानसून की तूफानी बारिशों ने बलूचिस्तान के इलाकों कोहलू और बारखान में बहुत तबाही मचाई है, जिसके नतीजे में 1 अरब रुपए से ज्यादा नुकसान का अंदाजा लगाया गया है। तूफानी बारिश और इसकी वजह से आने वाले सैलाब ने सैकड़ों घर तबाह और खड़ी फसलों को खराब कर दिया है। सैलाबी रेले की 15 फुट ऊंची लहरों से मुख्तलिफ इलाकों में बहुत तबाही हुई है। इन इलाकों में 52 से ज्यादा किसान, चरवाहे और दूसरे अफराद भी लापता हैं। कोई चीज भी हमको नहीं पहुंचा। बिल्कुल जिस जगह में पानी ने उठाया बंदूक को, उस जगह में अभी तक कोई आया भी नहीं है। अपनी चारपाई से जना वो लाशें निकाल करके बारखान तक हमने पहुंचाया, बिल्कुल कुछ भी नहीं है। और एक डैम है, वो डैम भी अभी टूटने वाला है। जो भी बस्ती उसके नीचे है वो अपने बाल बच्चे, माल मवेशी सब कुछ निकाल कर भाग रहे हैं। हम लोग बिल्कुल घर से बेघर हो गए हैं। यहाँ के लोगों के बिल्कुल माल मवेशी भाग कर ले गया है। हमारी लाशें अभी तक गुम है। इंतजामिया इस बारे में कुछ भी नहीं कर रही है। सबसे पहले उसको तो उनका ये हक बनता था कि वो लाशों को निकालती। ये लोग अपनी मदद आपके ताइब लाशों को निकाल कर बाल रहे हैं। अभी इंतजामिया नाकाम हो चुकी है और कोई रिलीफ यहाँ नहीं पहुँचा है। बलूचिस्तान के साथ पंजाब के जिले राजनपुर में भी सैलाबी रेले का पानी 40 से ज्यादा बस्तियों में दाखिल हो गया। पचात के इलाके ठल वजीर, बस्ती लाल बख्श, पताफी, बस्ती नोकानी, बबली, हरनट, लालगढ़ समेत कई इलाके मुकम्मल तौर पर पानी में डूबे हैं। कराची की बात की जाए तो मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया, लेकिन बाज़ इलाकों में ट्रैफिक जाम होने और सड़कों पर पानी से शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ा। बारिश से शहर की अहम सड़कें पानी में डूब गयी। बलूचिस्तान में रेलवे लाइन सैलाबी पानी में डूबने की वजह से कोयटा से मुल्क के दूसरे इलाकों को जाने वाली जाफर एक्सप्रेस, बोलान मेल और कोयटा एक्सप्रेस रवाना नहीं हो सकी। दूसरी तरफ मुतासिरीन के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मुख्तलिफ इलाकों में इमदादी कैंप लगा दिए गए हैं। हुकूमत पंजाब ने बलूचिस्तान के मुतासरा इलाकों में 12 ट्रकों पर मुश्तमिल इमदादी सामान और खेमे भेजने का ऐलान किया है। पाक फौज के 4 हेलीकॉप्टर इमदादी टीमों, खुराक, अद्वियात और खेमे लेकर कोहलू, सिब्बी और बारखान के मुतासरा इलाकों में पहुँच गए हैं। बारखान और राजनपुर में बहुत ज्यादा तबाही हुई है। इन्हीं हवालों से इन्हीं इलाकों पर बात करेंगे। बारखान के हवाले से हम बात करेंगे अपने नुमाइंदे नुमान खान बाबर से, और इसके साथ साथ राजनपुर में होने वाली तबाही और इस वक्त जो इमदादी कार्रवाई है उनके हवाले से हम जानेंगे यासिर इकबाल से। दोनों नुमाइंदे हमारे साथ हैं। नुमान, पहले ये बताएं, बारखान में इतना ज्यादा जानी नुकसान हुआ, 50 से ज्यादा अफराद जाम बहक, 70 से ज्यादा लापता, इमदादी कार्रवाइयों में क्या हो रहा है? जी उसामा, इस वक्त भी बारखान का इलाका है, नारकोट, जहाँ पर मौजूद हूँ। यहाँ पर जो लोगों की बड़ी तादाद मेरे साथ है, लेकिन मेरी लेफ्ट हैंड पे खड़ी हुई है। इनका यही कहना है कि उनके जो उनके अजीज़ो क़रीब जो इस सैलाब में बह गए हैं, उनको किसी भी किस्म का रिलीफ नहीं मिल रहा, ना ही उनको तलाश किया जा रहा है। उनको बहुत सी शिकायत है हुकूमत से, सूबाई हुकूमत से। इसी हवाले से उन्होंने आज एक मुजाहरा भी किया पानी में। उनका कहना यह था कि हुकूमत उनसे किसी भी किस्म का ताउन नहीं कर रही, वो परेशान है। अपनी मदद आपके तहत फिलहाल राशियाँ निकाली जा रही हैं। दूसरा, इधर सबसे बड़ा मसला यह है इन लोगों को, यहाँ पर खुराक का मसला है, दीगर इनकी जरूरियात हैं, जो मेडिकल की जो सहूलियात है वो भी फराहम नहीं की गई, जिसकी वजह से इनकी मसाइल जो हैं मजीद बढ़ गए हैं। यहाँ पर राजनपुर के हवाले से बात कर लेते हैं। राजनपुर में तकरीबन 10,000 जो है लोग वो बेघर हो गए हैं। यासिर, इनके लिए भी कुछ नहीं हो रहा?
उसामा, जैसे सुबह से आपको हम इसके बारे में गाइड कर रहे हैं, हम अपने ऑडियंस को दिखा रहे हैं। अभी एक लेटेस्ट यहाँ पे एक फादलपुर में एक बस्ती रुबैत है, जहाँ अभी अभी पानी पहुंचा है तकरीबन 1 घंटा पहले। यहाँ पे तकरीबन 5000 के करीब अफराद जो पानी में फंसे हुए हैं। हालांकि इनको पहले बताया भी गया था कि आप अपना सही मकामात पर शिफ्ट हो जाएं, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, शायद हम बच जाएंगे। तो अब वो सब परेशानी की हालत में, उनके बच्चे, बूढ़े, माए, जो बुजुर्ग उनके पानी में फंसे हुए हैं, जो अब इंतजाम अपना हुकूमत की तरफ से इमदाद के मुंतजर हैं। तो सुबह हम अपने नाज़रीन को दिखाएंगे कि वहाँ के क्या हालात हैं। और 7 फुट ऊंचा पानी है और लोग अपने कच्चे मकानों की दीवारें पर चढ़े हुए हैं, मकानों पर जो वो भी गिर चुके हैं। और कई लोग उनका कहना है कि अभी बह चुके हैं हमारे। इसके सही सूरत हाल का सुबह पता लग सकेगा। अच्छा, एक दफा फिर बारखान के बारे में अगर बात करें, नुमान ये बताएं, खुराक का आपने जिक्र किया, किस किस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है यहाँ? जी सामा, यहाँ पर दाल है, चावल है, आटा है, पत्ती है, इन चीजों की बहुत ज्यादा जरूरत है फिलहाल यहाँ पर। लेकिन किसी भी किस्म की यहाँ पर इनको रिलीफ नहीं फराहम किया जा रहा। सिर्फ पाक फौज की जानिब से थोड़ा बहुत सामान आया, लेकिन वो महदूद इलाकों में तकसीम किया गया है। यहाँ पर तकरीबन 25 गांव हैं जो बारखान के ज़ेरे आब आए हैं। लोगों की मुश्किलात बढ़ गई हैं। उनका कहना यह है कि उनकी अहम फसलें थी, मिर्च की, सेब की, आलू की, जो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं। उनका करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया है। अभी तक जो है हुकूमत इस तरफ बेहिसी का मुजाहरा कर रही है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि जबर एक इलाका है बारखान का, अभी भी इतला है कि वहां से 5 लाशें बरामद हुई हैं, लेकिन उनको लेकर आने वाला शहर की तरफ या उनकी तदफीन के लिए किसी भी किस्म का इंतजाम नहीं किया गया। फ्रंटियर कोर का यह कहना है कि वहां पर उनकी गाड़ियां नहीं जा सकती, जबकि लोगों को कहना यह है कि वो निकाल तो ले रहे हैं, लेकिन यहाँ शहर में या कब्रिस्तान में लाने के लिए उनको मजीद मुश्किलात का सामना है। जबकि कमिश्नर का कहना यह है कि वो इस हवाले से भी इकदाम करेंगे जो ही सुबह होगी। और इसके साथ साथ उनका यह कहना यह है कि वो इस वक्त जो है चावल बॉयल करा रहे हैं ताकि इन लोगों में तकसीम किया जा सके। जबकि लोगों को कहना यह है कि उनकी तामीर नौ के लिए भी इकदाम किए जाएं, सिर्फ चावल जो है उनसे उनका गुजारा नहीं होता। जी ठीक है, लोग अभी इमदाद के मुंतज़िर हैं। नुमान खान बाबर, बारखान से आपका बहुत शुक्रिया। और राजनपुर के हवाले से हमने बात की अपने नुमाइंदे यासिर इकबाल से। जितने भी लोग मुतासिर हुए हैं सब इमदाद के मुंतज़िर हैं और जल्द अज जल्द उनको इमदाद पहुंचनी चाहिए। राजनपुर में बारिश और सैलाब से होने वाले नुकसान के हवाले से भी हमने बात की है, बारखान के हवाले से भी बात की है। जबकि सिब्बी की तहसील बख्तियाराबाद में बारिश और सैलाब से 90% मकान मुतासिर हुए हैं।